إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر۔ پچھلے جمعے کو دعوت توحید اور حضرت ابراہیم علیہ السلام، اس عنوان پر کچھ باتیں میں نے آپ کے سامنے عرض کی تھیں، اسی تعلق سے کچھ مزید گزارشات آپ کے پیش خدمت ہیں۔ میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنی توحید کی معرفت عطا فرمائی، اور اس وقت اللہ تعالیٰ کے علاوہ جن جن کی پوجا ہو رہی تھی، جن کی عبادت ہو رہی تھی، ان سارے معبودوں سے منہ موڑ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ واحد کی طرف رجوع کیا، اور پھر ساری زندگی اسی کام پر لگا دی کہ اللہ کے بندوں تک اللہ کی توحید کا پیغام پہنچائیں اور شرک سے لوگ بیزار ہوں۔ شرک سے متعلق بھی چند آیات میں نے قرآن مجید کی پیش کی تھیں، جن میں اللہ رب العالمین نے ان معبودوں کی حقیقت بیان کی ہے جنہیں لوگ اللہ تعالیٰ کے علاوہ جن کی عبادت کرتے ہیں، جن کے آگے جھکتے ہیں، جن سے مانگتے ہیں اور جن کو مدد کے لیے طلب کرتے ہیں۔ ایک اور آیت قرآن مجید کی سورہ حج کی ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے بڑی عمدہ مثال دی ہے اور توحید اور شرک کے مسئلے کو سمجھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ساری انسانیت کو خطاب کیا، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ، اے لوگو بہت دھیان سے کان لگا کر اس بات کو سنو، ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ، اللہ تعالیٰ کے علاوہ جن کی عبادت کرتے ہیں یہ لوگ، جنہیں پکارتے ہیں، وہ سارے جمع ہو کر بھی ایک مکھی نہیں بنا سکتے۔ اللہ تعالیٰ نے مکھی کی مثال دی ہے کہ وہ سارے جمع ہو جائیں، مشرق و مغرب، جنوب و شمال کے تمام وہ ہستیاں جمع ہو جائیں جن کی پوجا کی جا رہی ہے، جن کی عبادت کی جا رہی ہے، سب جمع ہو جائیں، سارے پیر جمع ہو جائیں، سارے اولیاء جمع ہو جائیں، اور انسانیت میں بڑے سے بڑے قابل لوگ جمع ہو جائیں، ایک مکھی نہیں بنا سکتے۔ اور اس کے بعد تو اللہ رب العالمین نے ایسی بات بیان فرما دی کہ جن سے ان تمام جھوٹے معبودوں کی حقیقت واضح ہو جاتی ہے۔ فرمایا، وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ، مکھی بنانا تو بہت دور کی بات ہے،
मक्खी अगर उनसे कोई चीज़ छीन कर ले जाए तो उसे छुड़ा नहीं सकते। अल्लाहु अकबर। मक्खी अगर उनसे कोई चीज़ छीन कर ले जाए तो उसे छुड़ा नहीं सकते। एक होता है आप अपने आप से किसी को कुछ दे दें, और एक होता है कोई छीन कर ले जाए, तो दोनों में बड़ा फ़र्क है। यहाँ जो लफ्ज़ अल्लाह ताला ने इस्तेमाल फरमाया है यस्लुबहु, इसका माना है छीनना। ये सलबा से है, किसी चीज़ को सलब कर लेना, कब्ज़े में ले लेना, छीन लेना। तो वही यस्लुबहुमुर्दुबाबु शैआ, कोई चीज़ उनसे छीन कर ले जाए मक्खी, ला यस्तन्किदुहु मिन, उसे छुड़ा नहीं सकते। और आगे फरमाया दऊफ़ अत्तालिबु वल मतलूब, जो मांग रहा है वो भी कमज़ोर है और जिसे मांगा जा रहा है वो भी कमज़ोर है। ये जो मांग रहा है मंगता, ये भी कमज़ोर है और जिनसे मांग रहा है वो भी कमज़ोर है, दोनों कमज़ोर हैं। तो कमज़ोर कमज़ोर को क्या देगा? तो माबूदान बातिला की हकीकत वाज़े कर दी गई, इसमें बुत भी शामिल हैं और हर वो शख्सियत शामिल है जिसकी इबादत की जा रही है, जिसके आगे लोग झुक रहे हैं, जिससे औलादें मांग रहे हैं, जिनसे शिफा तलब कर रहे हैं। कब्रों पे जाकर यही तो होता है, वहाँ लोग किस लिए जा रहे हैं? वो उनके लिए दुआए मगफरत करने नहीं जाते हैं, उनसे मांगने के लिए जाते हैं। औलाद मांगना, शिफा मांगना, रोज़ी रोटी में बरकत मांगना, इम्तिहान में पास हो जाऊं ये मांगना। पास खबरों पर देखा है कि वहाँ पर्चियाँ लटकी होती, लोग अपने अपनी हाजतें पर्चियों में लिखकर वहाँ लगा के चले आते हैं, लटका के चले आते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है दऊफ़ तालिब वल मतलूब, मांगने वाला भी कमज़ोर है, जिसे मांगा जा रहा है वो भी कमज़ोर है। मा कदरुल्लाह हक़ कदरी, अल्लाहु अकबर, अल्लाह ताला की शान के मुताबिक जो उसकी कदर होनी चाहिए थी वो तुमने नहीं की, तुमने अल्लाह की शान को पहचाना ही नहीं। इन्नल्लाह लकवीयुन अज़ीज़, बिलाशुबा अल्लाह ही ताकतवर है और वही गालिब है। ताकतवर ये नहीं है जिनसे तुम मांग रहे हो, ये तो कमज़ोर हैं, ये तो ज़ईफ हैं, क्या देंगे ये खुद मोहताज हैं। इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मसले को बिल्कुल वाज़े कर दिया। इसी तौहीद की दावत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दी और इसी तौहीद की दावत तमाम अंबिया ने दी और इसी तौहीद की दावत की तकमील के लिए अल्लाह ताला ने मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 23 साल नबूवत की ज़िंदगी में अल्लाह ताला की तौहीद की तरफ लोगों को बुलाया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दावत का काम, तौहीद की दावत का काम अपने घर से शुरू किया। आपने सुना है कि उनके वालिद बुत बनाते थे, बुतों की तिजारत करते थे, उनकी पूजा भी करते थे, उनकी तिजारत भी करते थे। तो दावत का काम कहाँ से शुरू होता है? अपने घर से शुरू होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही कहा गया, वामुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म कीजिए और आप भी इस पर कायम रहिए। तो दावत का काम, इस्लाह का काम, शिर्क से लोगों को बचाने का काम घर से होता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने वालिद को दावत देते हैं, कुरान करीम ने बयान किया है, वज़कुर फ़िल किताब इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिया इज़ क़ाल लियबीहि या अबत लिमा तअबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिरु वला युग़नी अनका शैआ।
یابتی انی قد جانی من العلم ما لک ما لم یاتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا یا ابتی لا تعبد الشیطان ان الشیطان کان للرحمن عصیا ان الشیطان کان للرحمن عصیا یا ابتی انی اخاف ان یمسک بعذاب من الرحمن فتكون للشیطان ولیا قال اراغب انت عن آلهتی یا ابراہیم لئن لم تنتهی لارجمنک واهجرنی ملیا قال سلام علیک ساستغفر لک ربی انه کان بی حفیا. یہ والد کو توحید کی دعوت دی گئی. اس کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان کیجئے. بے شک وہ بڑے سچے سچائی والے نبی تھے. جبکہ انہوں نے اپنے والد کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا، ابا جان، آپ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں جو نہ سنتے ہیں اور نہ دیکھتے ہیں اور نہ آپ کو کچھ بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں؟ جو آپ کے پاس نہیں ہے وہ آپ کو نہیں دے سکتے. اے ابا جان، میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس نہیں ہے. میں آپ کو سیدھے راستے کی طرف بلاتا ہوں. ابا جان، مجھے ڈر ہے کہ کہیں آپ پر کوئی عذاب نہ آ جائے. ابا جان، آپ شیطان کی عبادت نہ کریں. بلا شبہ شیطان تو اللہ رب العالمین کا بڑا ہی نافرمان ہے. ابا جان، والد نے کہا، اے ابراہیم، کیا تو ہمارے معبودوں سے منہ موڑ رہا ہے؟ سن، اگر تو باز نہیں آیا تو میں تجھے پتھروں سے ماروں گا. اگر باز نہیں آیا اس توحید کی دعوت سے تو میں تجھے پتھروں سے ماروں گا. ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں، اچھا، آپ پر سلام ہو. میں اپنے رب سے آپ کے لیے استغفار کرتا رہوں گا، دعا کرتا رہوں گا، وہ بھی مجھ پر بڑا مہربان ہے. یہ ہے وہ دعوت جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد کو دی. قرآن مجید میں اور بھی کئی مقامات پر اس مضمون کی آیات موجود ہیں، لیکن باپ نے ایک نہ مانی. ابراہیم علیہ السلام نے گھر چھوڑ دیا، رخصت ہو گئے گھر سے اور قوم کو توحید کی دعوت کا کام شروع کر دیا. حاکم وقت کو دعوت. اس وقت کا جو حاکم تھا، جسے عرف عام میں نمرود کہا جاتا، اس کے دربار میں ابراہیم علیہ السلام حاضر ہوتے ہیں اور اسے توحید کی دعوت دیتے ہیں. قرآن مجید نے اس واقعے کو ذکر کیا، الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی و یمیت قال انا احیی و امیت قال ابراہیم فان اللہ یاتی بالشمس من المشرق فاتی بها من المغرب فبہت الذی کفر واللہ لا یہدی القوم الظالمین. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا تم نے اسے دیکھا جسے ہم نے حکومت عطا کی تھی؟ وہ ابراہیم سے حجت اور بحث و مباحثہ کر رہا ہے. ابراہیم علیہ السلام نے حاکم وقت سے کہا کہ میرا پروردگار تو وہ ہے جو مردوں کو زندہ کرتا ہے اور زندوں کو مردہ کرتا ہے. تو اس حاکم وقت نے کہا، انا احیی و امیت، یہ تو میرے اندر بھی طاقت ہے، میں بھی مارتا ہوں، میں بھی جلاتا ہوں. مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک قیدی جس کو پھانسی کی سزا ہو گئی تھی، اس کی سزا معاف کر دی، کہا دیکھو اسے موت کی سزا دی گئی تھی لیکن میں نے اسے معاف کر دیا، اس کو زندگی بخش دی، اور جسے رہا ہونا تھا اس کو پھانسی پہ لٹکا دیا، کہا دیکھو موت بھی میں دے سکتا ہوں. تو یہ اس نے
हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जवाब दिया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक और दलील पेश कर दी, फरमाया कि मेरा रब तो वो है कि जो सूरज को मशरिक़ से निकालता है, फ़ाति बिहा मिनल मग़रिब, अगर तुम में कुछ ताकत है और तुम उलूहियत और रुबूबियत के दावेदार हो तो इस सूरज को मग़रिब से निकाल कर दिखाओ। فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ, अगर तुम में कोई ताकत है तो सूरज को मग़रिब से निकाल कर दिखाओ, मेरा रब तो मशरिक से निकालता है। अल्लाह फरमाता है فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ, वो काफिर वो मुनकिर हक हक्का बक्का रह गया, हैरान रह गया, बगलें झांकने लगा। वल्लाहु ला यहदिल क़ौम अज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़ालिमों को हिदायत नहीं करता। तो इस तरीके से हाकिम वक्त को तौहीद की दावत देते हैं, फिर कौम को तौहीद की दावत देते हैं, सारी कौम ने इनकार कर दिया, कोई कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको सबक सिखाने के लिए और ये बताने के लिए कि तुम जिन बुतों की पूजा कर रहे हो इनमें कोई ताकत नहीं है, कोई कुव्वत नहीं है, ये नफ़ा नुकसान के मालिक नहीं हैं, बुतखाने में जाकर सारे बुतों को तोड़ दिया और जो उनमें सबसे बड़ा था उसको छोड़ दिया। कौम जब अपने बुतखाने में आई तो वो कहते हैं आलू मन फ़ाला हादा बी आलिहतिना या इब्राहीम, आलू मन फ़ाला हादा बी आलिहतिना इन्नहु लमिन अज़्ज़ालिमीन, ये हमारे माबूदों के साथ किसने ये काम किया है, यकीनन वो बड़ा ज़ालिम है जिसने हमारे माबूदों के साथ ऐसा किया है। आलू समीना फ़तन यज़्कुरुहुम युक़ालु लहू इब्राहीम, कहा उन लोगों ने कि वो एक नौजवान है जिसका नाम इब्राहीम है, हो सकता है ये काम उसी का हो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बुलाया गया और उनसे सवाल किया गया, कालू अंत फ़ालता हादा बी आलिहतिना या इब्राहीम, ए इब्राहीम क्या तुमने इन हमारे माबूदों के साथ ये सब कुछ किया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون, आप मुझसे क्या मालूम करते हैं, इस बड़े वाले से पूछिए अगर ये बोल सकता हो, अगर ये बोल सकता हो तो इससे पूछिए जो इनमें सबसे बड़ा है। अल्लाहु अकबर, فاسألوهم إن كانوا ينطقون فَرَجَعُوا إِلَىٰ أَنفُسِهِمْ, सब लोगों ने अपनी गर्दनें झुका ली, शर्मिंदा हो गए और गर्दनें झुका ली। इन कानु यंतिकून فَرَجَعُوا إِلَىٰ أَنفُسِهِمْ فَقَالُوا إِنَّكُمْ أَنْتُمْ ظَالِمُونَ ثُمَّ نُكِسُوا عَلَىٰ رُؤُوسِهِمْ لَقَدْ عَلِمْتَ مَا هَؤُلَاءِ يَنطِقُونَ, सब लोग कहने लगे कि वाकई हम लोग ज़ालिम हैं, अंदर से बोल रहे हैं कि हम लोग ज़ालिम हैं। और उसके बाद हज़रत इब्राहीम से कहते हैं कि इब्राहीम तुम तो जानते हो कि ये बोल नहीं सकते, ये बोल नहीं सकते हैं ये तो तुम जानते हो। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अफ़तअबुदूना मिन दूनिल्लाह मा ला यन्फ़उकुम शैय्यन वला यदुर्रुकुम उफ़्फ़िल लकुम वलिमा ताबुदून मिन दूनिल्लाहि अफला ताक़िलून, फिर तुम ऐसों की इबादत क्यों करते हो जो ना नफ़ा पहुँचा सकते हैं ना नुकसान पहुँचा सकते हैं, ऐसों के आगे क्यों फरियाद करते हो, उनके आगे क्यों झुकते हो, उनकी इबादत क्यों करते हो। अल्लाहु अकबर। और उसके बाद फरमाया उफ़्फ़िल लकुम, तुफ़ है तुम्हारे ऊपर, अफसोस है तुम्हारे ऊपर कि तुम ऐसों की इबादत करते हो जो कुछ भी किसी चीज़ का इख्तियार नहीं रखते, क्या अब भी तुम नहीं समझोगे, अफ़ला ताक़िलून,
अब भी गौर व फिक्र नहीं करोगे, अब भी नहीं समझोगे, सारी कौम लाजवाब हो गई। होना तो ये चाहिए था कि वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तौहीद की दावत को कबूल कर लेते, लेकिन कबूल नहीं किया। और ये कहा कालू हर्रिकू वंसुरू आलिहतकुम इन कुंतुम फाइलीन, अगर तुम कुछ कर सकते हो तो इसे जला दो। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलाने की प्लानिंग हो रही है कि अगर तुम कुछ कर सकते हो और अपने बाबूदों की मदद कर सकते हो तो इसे जला दो। माबूदों की मदद कौन कर रहा है? अब्द, जबकि माबूद अब्द की मदद करता है। हमारा माबूद कौन है जो हमारी मदद करता है? हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद के मुतहम्मिल नहीं हैं। तो हमारा माबूद वो है जो तमाम बंदों की मदद करता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कौम कहती है कि अगर तुम कुछ कर सकते हो और अपने माबूदों की मदद कर सकते हो तो फिर इसको जला दो। जलाने का प्रोग्राम बनाया गया, बहुत भारी भरकम अलाव का इंतज़ाम किया गया और इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग में डाल दिया गया। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तौहीद, अल्लाह की तरफ से फरिश्ते आते हैं, हम आपकी मदद करें, इनकार कर दिया, नहीं, हस्बुनल्लाहु व नियमल वकील। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था हस्बुनल्लाहु व नियमल वकील, मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है और वही मेरा कारसाज है, किसी की मदद की ज़रूरत नहीं है, ना फरिश्तों की ना इंसानों की, मेरा कारसाज तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है। ये है मेरे भाइयों तौहीद, कि अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है, अल्लाह पर तवक्कुल है और उसी की तरफ रुजू है। आग में डाले जा रहे हैं लेकिन अल्लाह ताला पर भरोसा है। अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया, ए आग ठंडी हो जा और सलामती वाली हो जा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग ने नहीं जलाया, बिल्कुल सही सालिम आग से बाहर आ गए। इतना कुछ आंखों से देखने के बाद भी कौम ने उनकी दावत को कबूल नहीं किया। आप ज़रा सोचिए क्या क्या तसव्वुर होगा, क्या उन पर गुजर रही होगी इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर, और क्या जज्बात रहे होंगे कि इतना बड़ा मोजज़ा देखने के बाद भी कौम ने दावत को कबूल नहीं किया। ये हिम्मत और हौसला नबी का होता है, आम आदमी तो भाग जाएगा, नबी ही को अल्लाह ताला हौसला देता है और नबी की ही अल्लाह रब्बुल आलमीन मदद फरमाता है। उसके बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम तौहीद की दावत देते रहे, फिर उन्होंने शादी की, दो शादियां की इब्राहीम अलैहिस्सलाम, तफसील में जाने का मौका नहीं है, लेकिन औलाद एक से भी नहीं हुआ, एक से भी औलाद नहीं। बुढ़ापे का वक्त है, 80 से ज़्यादा उम्र हो गई है और बीवी बांझ है, जो पहली बीवी थी वो बांझ थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं रब्बी हबली मिनस सालिहीन। इब्राहीम अलैहिस्सलाम औलाद किससे मांग रहे हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन से। तो औलाद की तलब रखने वाले लोग अल्लाह से औलाद मांगे, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। यहाँ एक और नुक्ता भी है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ औलाद नहीं मांगी है बल्कि साले औलाद मांगी है। इसलिए औलाद की दुआ करते हुए इस बात को पेश नज़र रखना चाहिए कि हम अल्लाह से नेक औलाद मांगें। अल्लाह हमें नेक औलाद अता फरमा, साले औलाद अता फरमा, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुआ कबूल फरमा ली। फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, ए इब्राहीम हम आपको
एक बुरदुबार बेटे की बशारत देते हैं। अल्लाह ताला ने उनके यहाँ हज़रत इस्माईल पैदा किए। ये जो दूसरी बीवी थी उनके यहाँ, पहली बीवी अभी बेऔलाद हैं। अब फिर आजमाइश होती है। वाकया आपको मालूम है, कुर्बानी का वाकया। अल्लाह ताला फिर आजमाइश करता है कि इब्राहिम को हमने बुढ़ापे में औलाद दी है, औलाद से ज़्यादा मोहब्बत है कि हमसे ज़्यादा मोहब्बत है। फिर आजमाया और उन्हें ख्वाब दिखाया कि बेटे को ज़बह कर रहे हैं। अपने लखते जिगर से हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से फरमाते हैं, बेटा मैंने ख्वाब में देखा कि मैं तुम्हें अल्लाह के रास्ते में ज़बह कर रहा हूँ। या बुनैया इन्नी अराफिल मनाम अन्नी अज़बहुक फंजुर मादा तरा। बेटा मैंने ख्वाब देखा है कि मैं तुम्हें ज़बह कर रहा हूँ, बताओ तुम्हारी क्या राय है। नबियों के ख्वाब वही का दर्जा रखते थे। अल्लाह ताला अंबिया पर फरिश्ते के ज़रिए वही भेजता था या ख्वाब के ज़रिए भी उन पर वही का नुज़ूल होता था। जो ख्वाब उनको दिखाई देते थे वो मिन जानिबिल्लाह होते थे और वो वही का दर्जा रखते थे। साले बेटे की दुआ की थी, बेटे ने सालिहियत का मुजाहरा फरमाया, या अबती फल मातु उमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। हज़रत इस्माईल ने फरमाया, अब्बा कर गुजरिए, जो हुक्म हुआ है उसे बजा लाइए और मुझे आप साबित कदम पाएंगे। कुर्बानी का वाकया मारूफ मशहूर वाकया है और तस्लीम और रज़ा का वो मंज़र बेमिसाल है, दुनिया पेश नहीं कर सकती। फलम्मा असलमा वतल्लहु लिलजबीन, जब दोनों बाप बेटों ने अल्लाह के फैसले को, उसके हुक्म को तस्लीम कर लिया और बाप ने बेटे को चेहरे के बल ज़मीन पर लिटा दिया। वना दई नाहु अय्या इब्राहिम कद सद्दक्त रुया इन्ना कज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन इन्ना हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन व फ़दई नाहु बिज़िबहिन अज़ीम व तरकना अलैहि फ़िल आख़िरीन सलामुन अला इब्राहिम। अल्लाहु अकबर। कुरान मजीद में आप मुख्तलिफ़ सूरतों में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वाक़यात पढ़ते जाइए और उनको दिल की गहराई से पढ़ेंगे तो लुत्फ़ आएगा। एक अजीब सा ज़ायक़ा और मसर्रत और जज्बात पैदा होंगे, लेकिन दिल से आदमी पढ़े और समझ कर पढ़े, दिल की गहराई से मुताला करे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आजमाइश में भी उनको कामयाबी अता फरमाई। उसके बाद फिर एक और बेटे की बशारत दी जा रही है और वो किस बीवी को? पहली वाली बीवी को। फरिश्ते आते हैं हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अजाब नाजिल करने के बाद इब्राहिम अलैहिस्सलाम के यहाँ आते हैं और उनसे कहते हैं कि हम आपको बेटे की बशारत देते हैं, इसहाक़ की बशारत देते हैं। बड़ी भी कहने लगी, हंसने लगी, ये कैसे मुमकिन है, मैं तो बांझ हूँ और ये बूढ़े हो गए हैं। फरिश्तों ने कहा, अल्लाह का ये फैसला है, ये होकर रहेगा, ऐसा ही होगा। अल्लाह ने बेटा अता फरमाया, दो बेटे हो गए। सारी बनी इसराइल और अंबियाए बनी इसराइल सब हजरते इसहाक़ की औलाद में से, और हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरते इस्माईल की औलाद में से। फिर तमाम अंबिया का सिलसिला इसी ख़ानदान से चला। अल्लाह ताला ने हजरते इब्राहिम को औलाद से भी नवाज दिया, बैतुल्लाह की तामीर का शर्फ भी उनको बख्शा, और जब बैतुल्लाह की तामीर वो कर चुके और सारे इम्तिहानात में पास हो गए,
وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ تمام تر امتحانات میں وہ کامیاب ہو گئے. اللہ فرماتا ہے انی جاعلک للناس اماما, ہم آپ کو ساری دنیا کا ساری کائنات کا امام بناتے. قال ومن ذریتی قال لا ینال عہد الظالمین. ابراہیم علیہ السلام فوراً سوال کرتے ہیں, اللہ میری اولاد میں سے سیکنڈ ہینڈ کا سوال ہو رہا ہے, میرے بعد کون قوم کی اصلاح کرے گا, کون تیری توحید کی دعوت دے گا, کون تیرا دین پھیلائے گا؟ قال ومن ذریتی قال لا ینال عہد الظالمین, آپ کی قوم میں سے جو ظالم ہوں گے ان کو یہ شرف نہیں ملے گا, یہ مرتبہ, یہ عہدہ نہیں ملے گا, جو صالح ہوں گے ان کو ہم نبی اور رسول بنائیں گے. اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قوم میں انبیاء کا سلسلہ رہا. تو خلاصہ یہ ہے کہ ہم عقیدہ توحید کو مضبوط کریں, اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں, شرک سے بیزاری کا اعلان کریں اور ہر طرح کے چھوٹے بڑے شرک سے بچیں اور خالص اللہ تعالیٰ کی توحید کو اپنائیں. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه